मुझे मरने क्यों नहीं दे रहे? अगर हमें बचाने के लिए तुम मौत को गले लगा भी लोगे तो क्या तुम्हें लगता है कि हम कभी शांति से जी पाएंगे? नहीं माँ, आपको चोट लग जाएगी। आखिरी बार तुम्हें गले लगाना चाहती हूँ। शायद मैं तुम्हें बड़ा होते नहीं देख पाऊंगी। जितने भी दिन मैंने तुम्हारे साथ बिताए, मैं हमेशा खुश रही। मुझे कोई परवाह नहीं थी कि तुम दादा हो या फिर अमर हो। बस इतना पता है कि तुम मेरे लाडली बेटे हो और मैं